minister has spoken. We also have representative from ENY, so they'd be able to guide you in case if you have any further questions. So before we begin, I would like to show a short promotional film of FTCCI for our chief guest as well as the members who have joined us for the first time. The largest business. I now request Mr. K. Bhaskar Reddy, President FTCCI, to welcome with a bouquet to Honorable Minister, Mr. Shahnawaz Hussain. Thank you. I now request Mr. Bhaskar Reddy to give his welcome address. Honorable Minister Shahnawaz Hussain ji, Honorable Minister for Industries, Government of Bihar, Mr. Ashish Kulshestra, ENY, Anil Agarwal, Senior Vice President, Khyati CEO, members of Managing Committee, FTCCI, past presidents, distinguished guests, invitees, Rajesh Agarwal ji, Mr. Saran ji, ladies and gentlemen, a warm welcome to you. It gives me great pleasure to welcome you all today for this interactive meeting. And my special welcome to Mr. Shahnawaz Hussain, Honorable Minister of Industries, Government of Bihar. Mantri Mahode, pahla, sabse pahla, ek hamari shikayat hai. Ki aap हमें बहुत कम वक्त देके हैदराबादी लोग मेहमान नवाजी के लिए बहुत मशहूर है और हम थोड़ा लेड बैक भी है, थोड़ा आराम लोग है, तो ऐसे लोगों के बीच में आप थोड़ा हमारे को कम वक्त देके आपका वेलकम करने का और आपका प्रोग्राम बिठाने का थोड़ा टाइम कम था, इसलिए हम ये प्रोग्राम not only physical mode, both Twitter, YouTube, pura live channels mein laga diya. Many of our industrial friends were traveling. Hum bole hain, nahi, hum ye mauka nahi khoyenge. We'll take this opportunity given by Industries Minister of Bihar. And aainda kabhi, isse kabhi bhi hamari ye darkhwast hai, aap thoda hamare ko mauka dijiye. एक 10-12 दिन का अगर है तो विल पुट टू टुगेदर ए ग्रेट शो एंड कॉल मेनी ऑफ आवर इंडस्ट्रियलिस्ट बिकॉज एफटीसीसीआई इज अ वेरी स्ट्रांग 105 ईयर ओल्ड ऑर्गेनाइजेशन एंड वी हैव 3000 डायरेक्ट इंडस्ट्रियलिस्ट एंड 25,000 इनडायरेक्ट मेंबर्स थ्रू वेरियस एसोसिएशंस मोर देन 100 एसोसिएशंस सो देयर इज अ लार्ज पूल ऑफ एंटरप्रेन्योर्स particularly Bihar is a rising state and if you take last 5 years the GDP growth is astounding 13.41% next Gujarat so it is a rapidly growing state and definitely our industries would take an opportunity to join the eastern part of country
As we all know, Shahnawaz Hussain ji is one of the most articulate spokesperson of BJP. When we coined this, Mr. Minister Shahnawaz ji coming, everybody said that we saw him speaking on national channels very articulately, very meticulously. He was in forefront and the youngest minister of the central government at the age of 30 years become minister of food processing and youth affair. And then in 2001, he is independent charge, a minister for coal in central ministry and to cabinet minister in the same year. So it is really a pleasure welcoming you, sir, to FTCCI. On behalf of FTCCI, and I congratulate you for taking charge of Industries Minister of Bihar and hope that industrial sector that has remained largely untapped in the state will become favorable very soon. It is to be noted that Bihar is fourth largest, or now it is third largest in vegetable production and fruit production. And it's a basically agro-based economy. 23% of its GDP comes from agri, and only 17% from the industry sector, leaving a large scope for improving that sector. And most of it is a service sector. The state has large base of cost effective industrial labor and making an ideal destination, particularly for steel and sugar. Sugar is another one of the important sector. We can see a lot of similarities between Telangana and Bihar in industrial development strategy. Both states identifying the same sectors. Thrust is also, and recently Telangana is also announced a food processing sector. Textile is one of the key focus areas for both the states, and pharma, information technology. These are the opportunity areas for both states, and Telangana TSIPAS is one of the latest tool for quick processing of applications and provide clearance for various departments through a single window system. And through this system, entrepreneurs can self-certify after applying, and immediately they can start production. So that kind of a dynamic environment is there. And we also hope to see a similar environment. We would like to hear from you about various facilities. There is a complete synergy between both the states, and food processing, suppose you take that is an agrarian state, and these food processing industries are, it is a localized, like raw material availability is key. And if any large industry who is producing in this part of the country, definitely move to Bihar and develop their base there, based on the availability of raw material. We also request the Honorable Minister to see that more thrust is being on empowering rural youth so that MSME sector will improve the rural market. MSME for national and state economy, thereby creating employment and restrict the migration of to the urban places. The state government has to identify and provide land bank to develop industrial parks in all districts with an incubation and technology transfer center, so that the industrialization will happen and more youth will feel minister. So the remarkably peaceful and politically stable state offers. And just before coming here, we were just discussing with the minister. Now minister has thrown a challenge to all our industrialists and entrepreneurs. Please come to Bihar. In my absence, you yourself just go around and make. Because Bihar has got a tag that safety is a question. So now minister was offering us, just come and roam independently, and at the end of the tour, you come to me, and then I'll be able to give what we are offering. So that kind of a dynamic minister is there, and we are fortunate he is among ourselves to present the Bihar's case. So once again, warmly welcome Minister Mahoday, and let us take advantage of his presence here. Thank you very much for joining us today. Thank you, Reddy ji. Now we have presentation on the Bihar Textile Policy 2021 and Industrial Investment Policy.
I request Mr. Ashish Kulshrestha, consultant from Ernst & Young, to give the presentation. Very good evening to all of you, and special thanks to FTCCI. And then thanks to Honorable Minister Mr. Shahnawaz Hussain sir for coming here. So today we'll be discussing about the draft of Bihar Textile Policy 2021. Let me go through the journey of this draft policy, how we did it, what was the need of to have this policy, what are the advantages that the Bihar state is having, and then we'll move to the snapshot of the incentives the government is providing, what are the priority subsectors that we are having, and then of course infrastructure support. Now if I'll be talking about the need for the policy, the government is keen on revising the traditional textile sector, as in handlooms, jutes, and others. Plus, they want to focus more on our development of the ecosystem for the emerging textile sectors like technical textile, man-made fiber, and as well as government is focusing on to generate employment through this sector. So there are targets that the government is having. Now, if I'll be talking about the policy, then we are covering, all the three, major subsectors of the textile, which are traditional textile, modern textile, leather and footwear. So, and then what all the subsectors which are coming under this three area, the government is covering all of these sectors, subsectors, and they have made, strategic and then incentives which are focusing on this. Now, if I'll be talking about the, aligning the vision of the state government with the sector, so government is focusing more on the, development of the sector, so that the vision of the government should be aligned. And also while developing this policy, we revisited the Bihar industrial policy of 2016. Wherein we got to know what are the key features that we can add to the textile policy so we can make it more comprehensive that can create in the success history of this textile sector. Now, approach to the policy formulation. While developing this policy, we did the benchmarking with the leading and the peer states. Like we visited the policy of Andhra Pradesh, we went through the policy of Maharashtra, we went through the policy of Gujarat, Uttar Pradesh, Karnataka, Telangana, Jharkhand, and Tamil Nadu. So these are the key states we took into the consideration. Then we had our consultation with the stakeholders and then the players of the ecosystem, like industries bodies. Key government officials. We took the input from them, and then of course we were having market experts. We also did the secondary research, and then from that only we got framed this policy of textile. Now I'll be talking about how Bihar is is a strategic place. What are the advantages that the Bihar is having that can provide an unmatchable ecosystem to the textile sector? So if I'll be talking about the tradition of Bihar in textiles. Bihar is already a leading state in tassar silk. We are home to the Ansari and Tanti Vivian communities. Now Bihar is also strategically located. We are having an open market of 55 crores population through, and especially we are having those roadways towards Southeast Asian countries like Bangladesh, like Nepal, like Myanmar. We are having airports which are providing connectivity to every nook and corner of the places which are there in the Bihar. We are having those highways and of course road corridors. When it comes to the land and infrastructure, so Bihar is having 2,900 acres of land, current available land,
plus it is having land parcels especially focusing and dedicated to the textile sector only. All the industrial parks that the Bihar is having are complying to the IPRS 2.0. If I'll be talking about the most crucial factor for any industry, which is human resource, so let me tell you, the proportion of casual labor in Bihar is 32%, which is 8% higher than the national average. Plus, Bihar is one of the young state who's having 53% population below 25 years. So it's a land of full of energy and youth. Of course, when it comes to ease of doing business, the Bihar is doing better. And then last year, the score was 96% in EODB reform compliances, which was 19% better with its last year performance. If I'll be talking about the logistics infrastructure in Bihar, we are having golden quadrilateral and dedicated freight corridor passes through the Bihar. We are having national waterways. We are having three inland container depots, in three places in Bihar, which are Raksaul, Beta and Fatua. And of course, when it comes to the workers and then labors which are required for this sector, so Bihar after this COVID 2.0, they are 13.29 lakhs worker came back to their home state Bihar, and out of this 56% are into garment and textile sector. So there are ample of opportunities. There are youth power. There are full of state which is having energy and then skill labor who are already there in the sector. Now these are the identified industrial land parcel for textile and leather sector. Like Kumarbag is having 150 acres of land parcel. Motipur is having 50 acres of land parcel. Banka is again having 50 acres of land park and so on. So if you can see that all these places are well connected with the airports, these are connected with the national highways, and of course, they are having railway stations. If I'll be talking about the pricing, it varies from 0.46 to 4.88 crores per acre. Now, in this map, if you can see, Bihar is strategically located in our country, which is, again, just as I have mentioned, that it is catering nearly to 55 crores of population. Now I'll tell you how. So every nook and corner of this Bihar is having connectivity through airports. Like there are airports in Kushinagar, wherein the places like W. Champaran, Betia, which are connected. They are, the Varanasi airport is providing connectivity to Kaimur, Buxar and Sasaram. Then Patna airport is providing connectivity to Nalanda, Vaishali, Bhojpur and Saran. Similarly, the Gaya airport is providing connectivity for Nada, Arwal, Aurangabad. Darbhanga airport is providing connectivity to Mubani, Mujaffarpur, Sitamari, Sahasa, Siori, Madhepur, Supaul. Similarly, Deoghar airport is providing the connectivity to Baka, Jamui, Bhagalpur. Bagdora airport is providing connectivity to Kishanganj, Purnia, Katihar, Araria. So you can see that from this map that all the places of Bihar is having railway airport connectivity within a range of 100 kilometers only. If I'll be talking about the road infrastructure, Bihar is having four major roadways which are passing through the state. One is North-South Expressway, which is passing through the state center of the state, Jayanagar to Aurangabad. The other one in black, in dark blue line B, which is Sar Corridor, four trench, which is passing from Kakaribatta to Pani Tanki, and then it is going to the Myanmar. If I'll be talking about the Sar Corridor Trench 1, it is again starting from the Kakaribatta and then going to the Bangladesh in plate Bangla Banda. So this is how we are well connected with the Southeast Asian countries. Now, this is a snapshot of the incentives the government is providing.
If I'll be talking about the capital investment subsidy, we are providing up to 35%, which is best in class in us across nation. If I'll be talking about the interest subvention subsidy, it is 10% maximum or actual, whichever is lower, for which we are having a cap of 20 crores. Now, if I'll be talking about the employment generation subsidy, with our study, we got to know that there is a bracket in across nation from 0 to 5,000 per worker per month. But in our state, it is a straight 5,000 per worker per month for next 7 years. Again, if I'll be talking about the employment cost subsidy, across nation, there's a bracket of 0 to 1,000 per worker per month. In our state, it is 1,000 worker per month for next 5 years. Now, if I'll be talking about the tax-related incentives, government is providing 100% of SGST for next 5 years, which is making it heaven for the business. Now, if I'm talking about the skill development subsidy, in other states, with our study, we got to know that it is from 0 to 20,000 per worker. Now, in Bihar, it is straight 20,000 per person. For dormitories development, we are providing 50 lakhs one time or 50% of the land cost, whichever is lower. When it comes to the export subsidy, it is 20 lakhs per year or 50% of the freight cost, or whichever is lower, for next 7 years. Now, for patent registration fee subsidy, for stamp duty subsidy, for electricity duty subsidy, for land conversion fees, we are giving it 100%. Like in other state, they are bracket from 0 to 100%. In Bihar, it is straight 100%. Let's give the snapshot of Bihar Industries policy of 2016. So in a gist, we can say that when it comes to employment cost subsidy, the upper limit that we are having is 1,000 rupees per month for 5 years. When it comes to interest subvention subsidy, it is 50% of approved project cost with upper limit of 20 crores. When it comes to skill development subsidy, it is 20,000 or actual cost of training per person. When it comes to tax related incentives, it is 100% for 5 years. For stamp duty registration fee subsidy, again it is 100%. For electricity duty subsidy, it is again 100% for next 5 years. For land conversion fees, it is 100% reimbursement of land conversion fees. These are the priority subsector that the state is having under. Like under traditional sector, we are having traditional weaving, hand loom, power loom, silk, jute. When it comes to the modern and other textile, we are having yarn, textile and apparel, natural and organic textile, technical textile, wool and woolen garments. When it comes to the leather and leatherette and footwear, we are having leather garments, footwear, bags and accessories, leatherettes. Now, these are the investment opportunities within that subsector. I want you to go through this slide because it's like too much of constraint. You can read it through. Yeah. Second. For incentive for infrastructure development in textile sector, the government is also promoting for the industrial park, wherein we are giving interest subvention at the rate of 10%, wherein to the limit of 30%, where the upper cap is 50 crores rupees. When it comes to a cluster development, we are having two policies running. One is government, central government, one is from state government. And of course, the state is also working on the development of the plug-and-play infrastructure, wherein we are having a lot of facilities to promote the development of the sector. Thank you.
Thank you, Mr. Ashish, for briefing us the investment policy and textile policy of Bihar government. I'd like to just inform for the benefit of our minister, our Telangana's textile is also famous and it is globally known. Dharmavaram, Bochampally, Sirsila and Gadwal, these are the prominent places for textile industry in Telangana. So members are eagerly waiting to hear from our honorable minister. Before that, I request Mr. Ramakant Tiwari, immediate past president, to introduce our chief. श्री शाहनवाज हुसैन जी केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री रह चुके हैं और हम श्री भास्कर रेड्डी जी ने उनका परिचय दिया ही था. आप सिविल एशियन कोल एचआरडी यूथ अफेयर स्पोर्ट्स फूड प्रोसेसिंग के मंत्री रह चुके हैं एंड नाउ वी आर हॉनर्ड टू वेलकम हिम एज इंडस्ट्री मिनिस्टर ऑफ बिहार. अंडर हिज लीडरशिप Bihar has received record proposals for industrial investments in the state within a short span of time. Bihar has become the most favorite destination for industrialists. So far, since his assuming charge of industry minister, Bihar has received investment proposal of more than 34,000 crores. It was his vision which made Bihar the first to come out with a very attractive ethanol policy and oxygen policy, both of which have been received extremely well by the industry. Bihar has become the buzz of India Incorporate and there is extremely reception of efforts of state government in the industry. After the enormous success of ethanol policy of Bihar, he is ready with the draft textile policy and keenly looking forward to share with the industries unimaginable volume of opportunities for investment in Bihar. Mantri Mohoday, आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहूंगा. ENY की पॉलिसी में सिर्फ 2,900 एकड़ आपने लैंड बैंक बनाई है जबकि उसके आगे 2-3 शून्य और लगने चाहिए, एक मेरा ऑब्जर्वेशन है. दूसरा आपका एक हैदराबाद, आपके यहाँ पे बहुत लीची और ताल मकाना बहुत होते हैं इनकी हैं और फ्लाइट से यहाँ पे बहुत मार्केट है हमारे तेलंगाना में और इंडिया में, तो इसके बारे में आप फुट उसमें देखिए. धन्यवाद महोदय. थैंक यू. आई नाउ इनवाइट श्री शाहनवाज हुसैन जी, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज, गवर्नमेंट ऑफ बिहार, टू एड्रेस द गैदरिंग. FTCCI के अध्यक्ष श्री के भास्कर रेड्डी जी, यहाँ पर मौजूद अनिल अग्रवाल साहब, ख्याति जी, यहाँ पर मौजूद हमारे सारे इस FTCCI के पदाधिकारीगण, भाइयों और बहनों, मैं हैदराबाद बहुत दिनों से आता हूं, उसके बहुत से गवाह यहां बैठे हैं, लेकिन नई भूमिका में पहली बार आया हूं. मुझे यहाँ एक कार्यक्रम के निमित्त आना था तो मैं अपने मित्र श्री कृष्ण रेड्डी जी को मैंने फोन किया कि मुझे मेहमान नवाजों का शहर हैदराबाद आना है और नई भूमिका में आना है. मैं यूथ विंग के लीडर के तौर पर कई बार आया जब मैं और किशन रेड्डी जी युवा मोर्चा में थे. अब तो आंध्रा तेलंगाना अलग स्टेट है, जब ज्वाइंट आंध्रा था तो आप लोगों को
कम मालूम है कि जो आपका बेहतरीन एयरपोर्ट है उसमें शाहनवाज हुसैन का भी पसीना लगा हुआ है, मेहनत लगी हुई। जब मैं सिविल एविएशन मिनिस्टर था, चंद्रबाबू नायडू जी यहाँ के चीफ मिनिस्टर थे और वो एयरपोर्ट कोई दूसरा होता तो नहीं बना पाता, ये चंद्रबाबू नायडू की शख्सियत थी। ठीक है, हमसे अलायंस है कि नहीं है ये एक अलग विषय है, लेकिन डिफेंस की भी बहुत जमीन थी उसमें, डीआरडीओ की भी थी, उसकी ज्वाइंट मीटिंग होती थी। हमने चंद्रबाबू नायडू जी से काफी सीखा, वो मॉनिटर करते थे, वो बराबर पहुंचते थे। पीएमओ में एक मीटिंग होती थी, उसमें पीएम साहब की वाजपेयी जी की क्यादत में मीटिंग होती थी और प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी जी ने तब कहा था कि हैदराबाद का एयरपोर्ट तो बनना ही है, सारी मुश्किलों को दूर किया। और बाद में वाजपेयी जी ने पूछा मीटिंग में कि आपको सिविल एविएशन मिनिस्ट्री से कोई इशू है, तो उन्होंने कहा नो, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री और मिस्टर शाहनवाज हुसैन से कोई इशू नहीं है, क्योंकि अगर ये इतनी मदद कर रहे हैं, कोई हैदराबाद का भी होता तो इतनी मदद नहीं करता। लेकिन अच्छी बातें तो चर्चा नहीं होती, आजकल टेलीविजन में वो चलता है जो बिकता है, जो दिखता है वो बिकता है, जो आप देखना चाहते हैं वो दिखाया जाता है। शोले फिल्म जो है वो धर्मेंद्र अमिताभ बच्चन के वजह से चली या गब्बर सिंह के वजह से चली, लेकिन उसमें बहुत अच्छी एक्टिंग जो है एके हंगल की थी, जिसमें लोग रोने लगे थे। तो नजरिया है, नजर वही है, देखने का नजरिया बदलता है। अभी मैं देख रहा था तो आप यहां देख रहे थे और मैं सामने देख रहा था, तो आप पढ़ रहे थे बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज इन स्टेट ऑफ बिहार, और उसका फोटो आ रहा था उस पर, वो उल्टा लिखा हुआ आ रहा था नीचे। तो मैंने सोचा कि बिहार को मैं जो देख रहा हूं आप तो सही नजरिए से देख रहे हैं और मैं अलग नजरिए से देख रहा हूं, यानी नजर वही है, नजरिया बदलता है, है कि नहीं। एक बच्ची किसी के लिए माँ होती है, किसी की बेटी है, किसी की बहू है, किसी की बहन है, किसी की पत्नी है, आंखें वही है लेकिन नजरिया माइंडसेट बदलता जाता है। मान लीजिए अगर आप मिसाल दे के कहें मैं अपनी धर्म पत्नी रेणु जी को देखूंगा, तो मेरी गर्लफ्रेंड थी तो मैं उस तरह देखता था, फिर पत्नी के तौर पर, लेकिन उनके भाई के लिए वो बहन है, मेरे बेटे के लिए वो माँ है। अलग अलग लोग, नजर अलग है। राजेश अग्रवाल जी के लिए वो भाभी है उनकी, तो जो नजर मेरे रेणु जी के भाई का होगा वो नजर इनका नहीं होगा, क्योंकि नजरिया बदलता है। और वही मैंने देखा कि सिर्फ फोटो से मेरा नाम भी उल्टा आ रहा था और ये बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट भी ऐसा आ रहा था। फिर मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मैंने कहा रेड्डी साहब ये क्या दिखा रहे हैं, तो मुझे लगा कि रेड्डी साहब सही दिखा रहे हैं, क्योंकि पहले बिहार के बारे में सोचा क्या। हमारा दुर्भाग्य है कि बिहार के बारे में बिहार के लोगों ने ही वो इमेज पेश की जो नहीं है। मैं जब वो बात कर रहा हूं तो मैं भागलपुर को रिप्रेजेंट किया, ख्याति मैडम को तुरंत भागलपुर की सारी याद आई। कई लोग हैं जो वहां अकफरवा कांड क्रिमिनल्स की आंख में ब्लाइंडिंग, मैं जब कहीं जाता था तो लोग भागलपुर का नाम सुनते ही सोचते थे वो जो तेजाब डाला गया था बारह लोगों को, देखिए गिनती भी याद है, मुझे याद नहीं, वो याद है, वो दिमाग में है, वो एक परसेप्शन बना।
वहां के भी कई फिल्म डायरेक्टर आए, उन्होंने अच्छे पैसे कमाए। फिल्म बनती है तो कैसी, बिजनेसमैन दिखाना है तो गुजरात का, महाराष्ट्र का, तेलंगाना का, और उसमें कोई हर्डल पैदा करने वाला, बंदूक टांगे हुए, गले पे गमछा लिए हुए, खैनी लटा के ऐसे करके ऐसे खाते हुए, तो आपके नजर में बिहार वालों की ये परसेप्शन, क्योंकि आपने फिल्मों में वही सब देखा है। गुजरात के बारे में क्या परसेप्शन, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जब वो चीफ मिनिस्टर थे तो गए थे, क्या परसेप्शन था, सबसे गंदा शहर सूरत को कहा जाता था, प्लेग का शहर, गंदगी का शहर। आज जाकर देखिए, आप दुबई भूल जाएंगे, सूरत देख, इतनी बेहतरीन सिटी बनी। दंगा फसाद, हमारे नेता को कितना बदनाम किया गया, कुछ हैदराबाद के लोग भी इस काम पे लगे हुए, कॉन्ट्रैक्ट उनके पास कुछ है, नाम लेना ठीक नहीं है, इशारों में अगर समझो तो राज को राज रहने दो। ऐसा परसेप्शन, लेकिन आप अगर गुजरात, तुमने ये ऐड किया, अमिताभ बच्चन जी ने किया, कुछ दिन तो गुजर गुजरात में, मैंने कोई ऐड एजेंसी हायर नहीं किया है, मैं खुद ही पार्टी का प्रवक्ता हूं। अगर मैं बीजेपी की आइडियोलॉजी मुस्लिम भाइयों को समझा सकता हूं, मार्केट कर सकता हूं जाके, तो फिर बिहार की इंडस्ट्री को क्यों नहीं समझा सकता। मुझे किसी, तो मैं तर्जमानी करता हूं अपनी, आज मुझे वो जिम्मा मिला है। नरेंद्र मोदी जी ने हुक्म किया कि जाओ बिहार, और बिहार में जाकर प्रशिक्षण बदलो, उद्योग लगा। मेरे कई दोस्त हैं, उन्होंने मुझे फोन किया कि आप उद्योग मंत्री हैं, जहां उद्योग नहीं वहीं के उद्योग मंत्री, जो चीज होता है उसी का तो मंत्री होता है। तो उद्योग लगाना एक बड़ा चैलेंज है, चुनौती, मैंने हरदम बड़ा चैलेंज मुझे पार्टी ने दिया। मेरी ये खूबी रही है कि मैं इंडियन हिस्ट्री में सबसे कम उम्र का कैबिनेट मिनिस्टर बनने का रिकॉर्ड अभी भी शाहनवाज हुसैन के ही नाम है। अब वो भी राज्यसभा से नहीं आके, वो भी लोकसभा से जीत कर, हैदराबाद में जो मुस्लिम आबादी शहर में है, हमारे दोस्त जहां से मेंबर पार्लियामेंट हैं, उनसे ज्यादा आबादी, यानी 70% मुस्लिम जिस सीट पे रहते हो, वहां मेरी पार्टी ने कहा जाओ कमल खिलाओ। तो आजादी के बाद सिर्फ मैंने ही वहां कमल खिलाया। इस बार भी 40 में 39 जीते, उसमें एक सीट नहीं जीते, वो वही सीट थी जो शाहनवाज ने 99 में जीती थी। कहते हैं कश्मीर से कन्याकुमारी तक कमल खिलाएंगे, तो कन्याकुमारी से तो हम लोग जीत ही गए थे, लेकिन कश्मीर जो घाटी, वहां कमल खिलाना। मैं 48 डेज रहा और आपकी दुआओं से वहां भी हमने कमल खिला दी। लोग यकीन नहीं कर रहे थे कि बीजेपी का ये जिम्मा हमें मिला, मैं वहां रहा। अब मेरे पास, जब मैं कश्मीर से लौटा तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने और पार्टी प्रेसिडेंट नड्डा जी ने मुझे हुक्म दिया कि जाओ बिहार, इंडस्ट्री लगा के देखो। इसलिए मैं उस काम में लगा, लेकिन मेरी पहले से, मेरा सौभाग्य है कि नीतीश कुमार जी के साथ, जो आज बिहार के चीफ मिनिस्टर, उनके साथ मुझे काम करने का मौका मिला है। उनके साथ मैंने साथ में काम किया है, वाजपेयी जी की गवर्नमेंट ने, बहुत ईमानदार, बहुत अच्छे इंसान, बहुत काम करने वाले। तो जब मुझे यह जिम्मा मिला कि बिहार जाओ, तो बिहार में एक एक्सपीरियंस सीएम है, यानी अगर आप देखिए परसेप्शन के बारे में, तो दो लोग सबसे जी जी कोई बात, टेक्नोलॉजी में तो आप बहुत आगे थे, परसेप्शन
तो एन से तीन लोग हुए, नरेंद्र मोदी जी सबसे एक्सपीरियंस सीएम थे गुजरात के, वो प्राइम मिनिस्टर बने, नवीन पटनायक जी उड़ीसा के सीएम हैं, कभी उड़ीसा में कहा जाता था कि भूख सिर्फ है, आज उड़ीसा की तरक्की के रास्ते पे, मैं पार्टी से ऊपर उठ के बोल रहा हूं, मतलब वो बेहतरीन काम कर रहे हैं। नीतीश कुमार जी जब सीएम बने तो न रोड थी, न बिजली, न पानी, माहौल, न लॉ एंड ऑर्डर, क्या परसेप्शन था, उसको बदलने का काम उन्होंने किया। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में, रोड, बिजली, पानी में हमारे यहां पावर की कोई दिक्कत नहीं, उसको डेवलप किया। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में आंध्रा के लोग सबसे पहले पहुंचे जब ज्वाइंट स्टेट ऑफ तेलंगाना के। रोड की बड़ी बड़ी जो कंपनी है वो बिहार में जाकर उन्होंने काम किया, उन्होंने मुश्किल माहौल में भी काम किया, उसके लिए मैं उनको अप्रिशिएट करता हूं। उसके बाद अब मौका मिला कि नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में मैं काम कर रहा हूं, वहां हमारी जेडीयू बीजेपी की हुकूमत है और वो स्टेबल गवर्नमेंट है, ये 2025 तक ये गवर्नमेंट चलने वाली, अभी तो कुछ महीने ही हुए। तो मैं आपके सामने ये कहने आया हूं कि आप बिहार एक बार आकर देखें। तो मैंने अभी बातचीत में जब रेड्डी साहब, अग्रवाल साहब और ख्याति जी बैठे थे तो मैंने उनको कहा कि आपने गुजरात में सुना है, कुछ दिन तो गुजारो हमारे गुजरात में, तो हम ये कह रहे हैं एक बार तो आइए हमारे बिहार में, एक बार आकर देखिए, फिल्मों से टीवी से मत बनाइए। अभी जो आपने देखा, जैसे जीडीपी का जिक्र किया रेड्डी साहब ने, 13% से कोई स्टेट अगर आज के दौर में इतना तेजी से उसकी जीडीपी बढ़ रही है तो वो स्टेट काम करने लायक है या नहीं। हमने कृषि में, आपके तेलंगाना में भी बिहार से बहुत मक्का आता है, मेज, हम 45 लाख मेट्रिक टन मक्का पैदा करते हैं, पहले बिहार के मजदूर जाके किसान वहां पंजाब के अंदर काम करते थे, अब वो खुद अपनी सरजमीन में पैदा कर रहे हैं। हमारे यहाँ से चावल एक्सपोर्ट हो रहा है, हमारे यहाँ से मक्का पूरे देश में जा रहा है, इसलिए हमने इथेनॉल पॉलिसी बनाई, उसमें हमें 30,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट, 3 महीने के अंदर 34,000 करोड़ का SIPB में स्टेट इंडस्ट्रियल जो प्रमोशन काउंसिल है उसमें प्रपोजल आए, टोटल 34,000 करोड़ का है। क्या आप सोच सकते थे कि बिहार में कोई इस तरह का प्रपोजल आएगा? माहौल बदला है। मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि आप एक बार, तेलंगाना तरक्की कर रहा है, मैं जब यहां आता हूं मुझे बहुत खुशी होती है, हमारी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, हम बहुत संकीर्ण सोच से नहीं चलते, हम ये कभी नहीं कहते कि आप इस राज्य में काम कर रहे हैं छोड़कर कहीं आइए, हम कह रहे हैं अपॉर्चुनिटी हमारे देश में कोई भी काम करे, तेलंगाना में महाराष्ट्र जैसी दिक्कत नहीं कि अगर कोई बाहर से भी काम करने आए उनके साथ कोई ज्यादती यहाँ पे नहीं होती। मैंने कहा ना, बड़े दिल का स्टेट है, बड़े दिल का शहर है हैदराबाद, यहाँ जो भी आता है उसको ये शहर अपना लेता है, और इसलिए हम, मैं आज आपको शॉर्ट नोटिस पर दावत देने आया हूं। ये जब दावत देने आते हैं ना तो बड़ी भीड़ नहीं होती, दावत खाने जब लोग आते हैं तब भीड़ होती है। अब शादी खाना में, आपके यहां तो शादी खाना ही शादी खाना है, मतलब मुझे लगता है वर्ल्ड में इतना शादी खाना कहीं नहीं होगा। मैं जब भी आता हूं तो देखता हूं क्या नया बना शादी खाना, और एक से एक शादी खाना, उसको यहां शादी खाना ही कहते हैं ना, उर्दू का शहर है, लिखने में उर्दू खालिस लिखी जाती है, बोलने का टोन अलग होता है और लिखने का अंदाज अलग है, अंदाज बयां कुछ अलग है, लेकिन लिखने के मामले में एकदम अलग है। संजीव शरण जी भोपाल से बैठे हैं, इनके भोपालियों का भी बोलने का अंदाज अलग है, जब इनसे पूछिए कि कहाँ जा रहे हो तो ये कह रहे कहाँ जा रिया है, क्या खा रिया है,
लेकिन लिखने में वो वही लिखते हैं जो लिखा जाता है। उसी तरह हैदराबाद में भी अंदाज अलग है, हमारे यहाँ भी बिहार में रा में हम लोगों को लोग पकड़ लेते हैं, यानी बिहार बोलना कि बिहार बोलना। तो रा में कोई, मैं ह्यूस्टन गया था तो एक साहब मुझे मिले, कोल मिनिस्टर था, कोल्ड बेल्ट मेथन का रोड शो के लिए गया था, तो वो कह रहे थे मैं 30 साल से यही हूं। और बातचीत में मैंने पूछा किस जिले के, तो उन्होंने कहा कि राज पूछिए। मैंने कहा नहीं, हमने पता कर लिया आप बिहार के ही है। यानी 30 साल में भी टोन नहीं बदला था। हैदराबादी कहीं भी चला जाए उसका टोन नहीं बदल सकता, भोपाली कहीं भी चला जाए टोन नहीं बदल सकता, बिहारी कहीं भी चला जाए उसका टोन वो बातचीत का की अदा है वो बदलेगी नहीं। तो मैं यहां पर आज दावत देने आया हूं और आपको कहने आया हूं संभावनाएं क्या है। संभावना ये है कि बिहार के पास समंदर तो नहीं है, लेकिन बिहार के पास हिमालय से नजदीकी हमारी है। यानी हिमालय को छूने जाना है तो बिहार होके जाना है, और स्ट्रेटजिक लोकेशन है हमारे। मैं आपको कहूं जैसे फूड प्रोसेसिंग में अपार संभावनाएं, उसी तरह इथेनॉल पॉलिसी तो हमने बंद कर दी 30 जून तक थी, इतने लोग आ गए कि उतना लगाना भी आसान काम नहीं। उसके बाद बिहार में बहुत बड़ी बड़ी जो लोकेशन है उसमें आप टेक्सटाइल की बहुत संभावना। आंध्रा में मैं हैदराबाद में बहुत लोगों की मदद कर रहा था जब यहां से लोग जा रहे थे, थोड़े दिन तो जो सेठ जी लोग हैं उन्होंने खिलाया पिलाया, लेकिन 15-20 दिन के बाद मोबाइल ऑफ कर लिया। बहुत सी जगह वो मजदूर परेशान हुए, पैदल चल पड़े। मैंने त्रिपुर में संजीव शरण जी सिंथेटिक रेन प्रमोशन काउंसिल से आए हैं, इनको फोन किया, वहां बहुत लोगों की मदद कराई। लैंग्वेज प्रॉब्लम थी, न तमिल आती थी न इंग्लिश आती थी, न पुलिस वाले को हिंदी आती थी न इंग्लिश आती थी, तो जो गरीब आदमी है वो बता भी नहीं पाता, वो एक बड़ा इम्तहान हुआ। तो जब वो बिहार लौटे तो नीतीश कुमार जी ने उसका सर्वे कराया, स्कूल में रोका और उनको क्वारंटाइन किया और उसमें पूछा आप क्या करते थे। तो मैं आपको बता दूं जितने लोग लौटे उसमें 70% टेक्सटाइल के वर्कर थे, गारमेंट के थे। तो हमारी ताकत हमें पता लगी कि कहीं भी चले जाए आप, सूरत चले जाए या हैदराबाद या आप त्रिपुर, हर जगह टेक्सटाइल में वर्कर ज्यादातर आपको बिहारी मिलेंगे। तो मैं लोगों को दावत दे रहा हूं, प्लग एंड प्ले पार्क बना रहा हूं, आप आइए गारमेंट की मशीन लगाइए और वहां से हम आपको लोकेशन भी दे रहे हैं। तो जो बिहार का लोकेशन है वो अच्छा है। फूड प्रोसेसिंग में आप जानते हैं लीची जो आप खाते हैं कितनी मीठी होती है, तो बिहारी तीते हो सकते हैं, बिहारी भी उतनी मीठे, ऐसा नहीं होता, सरजमी की खुशबू होती है। हमारे यहाँ आम लीची, हमारे यहाँ फसल की पैदावार अच्छी। ऐसे भी हमारा सौभाग्य है कि दुनिया की जो ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है विक्रमशिला नालंदा, वो बिहार में है। मैं विक्रमशिला से सांसद रहा हूँ भागलपुर से, वो बिहार में। तो मैं एक बार पार्लियामेंट में, वो बहुत पढ़े लिखे वकील हैं कपिल सिब्बल जी जो वो जीरो लॉस बताते थे 2G में, तो वो बोल रहे थे, एजुकेशन मिनिस्टर थे, तो वो हार्वर्ड कैम्ब्रिज इन सब का जिक्र कर रहे थे, तो पार्टी की तरफ से मुझे बोलना था। तो मैंने कहा कि जब हार्वर्ड कैम्ब्रिज नहीं था तो विक्रमशिला नालंदा तक्षशिला था। तक्षशिला तो पाकिस्तान में गया, मैं वहां विजिट करके आया हूं। तो पढ़े लिखे लोग भी मिलेंगे, मतलब स्किल्ड, आप ये मत माने कि सिर्फ मजदूर मिलेंगे आपको, जो अब दौर आ गया स्किल्ड वर्कर का, तो स्किल्ड वर्कर आपको बड़ी तादाद में बिहार में मिलने वाला है। जिस तरह IoT में तेलंगाना हैदराबाद ये सबको बहुत आगे हैं, आपसे पूरे दुनिया में आपके बच्चे ने
यहां से जाकर अमेरिका में सिलिकॉन वैली में जाकर आंध्र तेलंगाना का नाम ऊंचा किया है, और उसके पीछे पीछे बिहार के लोग भी। तो आपको स्किल तेलंगाना से आंध्रा से हमारा बड़ा नजदीक का रिश्ता रहता है। मुझे भी अगर कोई कहे कहाँ जाना है दो चार दिन चलो, तो तुरंत मैं हैदराबाद कह देता हूँ, क्योंकि मुझे हैदराबाद बहुत पसंद। तो आपको मैं यही गुजारिश के लिए आया हूँ। मैं जो इंसेंटिव बताया गया जो हम दे रहे हैं उसकी कॉपी हम दे रहे हैं आपको। आप अपने जब भी बोर्ड ऑफ आप अपनी बोर्ड की मीटिंग करेंगे तो आप हमारी पॉलिसी को उनके बीच में रखें, और कहने पे मत जाइए, मैंने इसलिए कहा, एक बार आप आइए खुद घूमिए टैक्सी कीजिए और बाद में भाड़ा मेरे से लेके जाइए। यानी अगर मैं भेजूंगा तो आपको लगेगा कि मैं आपको ऐसे बुला रहा हूं। कल मैं परसों लखनऊ में था, कल मैं पटना में था, आज हैदराबाद। मैं एक फिल्म के मुहूर्त पे गया था, विद्युत जामवाल एक एक्टर हैं, उनकी खुदा हाफिज आई थी, उसके क्लैप के उसने बहुत मुझसे कहा कि आप आइए, हमारे दोस्त हैं फारूक कबीर साहब, तो उन्होंने गुजारिश की तो मैं चला गया। मैंने जाके योगी जी का फूड पार्क भी वहां देखा, तो मैंने उनसे कहा कि एक बार बिहार में भी आके शूटिंग कीजिए। तो बिहार को आप गंगा जल अपहरण आरक्षण इन फिल्मों से ना जाने, बिहार को जाना है तो आप सुपर 30 देखें। साजिद नाडेड वाले साहब ने मतलब अच्छा काम किया, सुपर 30। आप देखिए गरीब लड़के, ठेला वाले का बच्चा, सब्जी बेचने वाले का बच्चा, मजदूरी करने वाले का बच्चा, वो पढ़ता है 30 का 30 आईआईटी में जाता जाए, आइए देखिए। और एकदम वहां पर एसी भी नहीं है जहां पढ़ते हैं वो, स्टोरी। आप बहुत सा काम करते हैं, देखते हैं यहाँ आंध्र तेलंगाना के लोग धार्मिक भी बहुत होते हैं, मंदिर में मस्जिद में बहुत पैसे लगते हैं। साउथ में मैं आता हूं तो कई बार देखता हूं कि बड़े बड़ी बड़ी कालीन है, शैंडलियर बड़ा बड़ा लगा हुआ है, बड़ा दान पुण्य हो रहा है। लेकिन अगर आप 30 बच्चे को पढ़ा देते हैं तो 30 परिवार आने वाली पीढ़ी बदल जाती, और आपको वो परसेप्शन देखा गया। मैं समझता हूं कि जितना हमने कहा कि जिस दिन आप अप्लाई करेंगे जमीन के लिए हम विद इन 7 working days देंगे आपको ऑल अप्रूवल, यानी कोई बहाना नहीं है। मान लीजिए बीच में छुट्टी हो गई दुर्गा पूजा की, पोंगल की, दिवाली की, तो फिर आप उसको नहीं गिन सकते। तो हमने कहा 7 working days, 7 दिन के अंदर देने वाला स्टेट बिहार है। आप आकर देखिए, ये जो मैंने आपने कहा होगा कि मैंने बढ़ा के बताया, ये 35 हमारी जो आबादी तो 14 करोड़ है, लेकिन देखिए हमने 55 करोड़ पॉपुलेशन क्यों बताया। ये 55 करोड़ इसलिए बताया कि उसके आगे आप जाएंगे तो पूरा नेपाल का इलाका है, यानी आप 1 घंटे 1.5 घंटे में मुजफ्फरपुर से, मोतिहारी से, सीतामढ़ी से, किशनगंज से, कटिहार से, पूर्णिया से आप नेपाल पहुंच सकते हैं। और ये जो इलाका है, ये अगर एयरपोर्ट का मैंने बताया कि यूपी में अगर आप पूर्वांचल ले ये वाला इलाका, ये देख, ये का पूरा इलाका, तो गोरखपुर का वो जो इलाका है वो कुशीनगर एयरपोर्ट से मिलता है, उसके बाद बनारस के एयरपोर्ट से बक्सर का इलाका मिलता है, पटना एयरपोर्ट पर हमने वो निशान लगाया, वो इलाका हमने दूरी भी बताई उसमें लिख दिया है, ये ENY ने बनाया है, लेकिन ये पूरा ब्रेन चाइल्ड शाहनवाज हुसैन का, मतलब मैंने उसमें, मैं भी तो अनुभव वाला व्यक्ति हूं, तो मैंने कहा कि भाई सिर्फ वो कुछ अंग्रेजी के शब्द लिखने से नहीं होगा ना, उसको बताना भी होगा कि आम आदमी समझे। उसके बाद ये देवघर का एयरपोर्ट आ रहा है झारखंड का, ये भागलपुर बांका 44 किलोमीटर हो जाएगा, जमुई 68 और भागलपुर हो जाएगा 101 किलोमीटर, यानी अगर हम 100 किलोमीटर पर और 4 लेन सड़क हो रही है NH की, गडकरी साहब बना रहे,
भागलपुर जसीडी का वो सड़क है, तो उससे क्या होगा कि डेढ़ घंटे में आप ये देवघर का इलाका देखिए ये आप पहुंच सकते हैं। वो गया में एयरपोर्ट है, वहां नालंदा, अरवल, औरंगाबाद। आपने कहा कि आपने 2900 एकड़ ही जमीन क्यों ली है? गया में जो ये एकेसी कॉरिडोर है, एकेसी दिखाइए, जो अमृतसर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, ये देखिए गया से होके गुजर रहा है, ये गया, ये देख रहे ना, ये अमृतसर कलकत्ता, इस पर हमने डोभी में 2000 एकड़ जमीन ली है और उसका इंचार्ज मिनिस्टर भी मैं हूं उस डिस्ट्रिक्ट का भी। गया तो सबको एक बार जाना पड़ता है, हिंदू हो या मुसलमान या वहां पे बौद्ध हो, बौद्धों की तो बहुत बड़ी जगह है, ज्ञान की भूमि। गौतम बुद्ध को अगर ज्ञान मिला, आइए बिहार आपको भी मिलेगा। वो ज्ञान, वो पेड़ के नीचे थोड़ी देर बैठिए आके, तब आपको पता लगेगा कि बिहार के बारे में जो फिल्मों में देखते हैं वो सही नहीं। अब बनाने दीजिए किसी को फिल्म बिहार को बदनाम करने वाला, मैं ही जाऊंगा कोर्ट में, क्योंकि जो नहीं है वो नहीं दिखाना चाहिए। अभी ओटीपी पे कोई सीरियल आ रहा, वो बिहार की पुरानी 20 साल बात बता रहा, तब बिहार कहां से कहां निकल गया। तो ये इलाका देखा आपने, ये जो मैंने कहा ना काकर भिट्टा वाला, ये जैसे पाकिस्तान या चाइना की सड़क है उस तरह की सड़क भारत सरकार ने बनाई है सार्क को लेकर। ये देखिए वहां से वो काकर भिट्टा इलाका है और ये सारा बिहार है। ये जो यहाँ पे बागडोगरा, बागडोगरा एयरपोर्ट है, तो बागडोगरा एयरपोर्ट उतरने पर 40 मिनट में आप किशनगंज पहुंच सकते हैं, गलगलिया एक जगह है। तो आप 40 मिनट और 40 मिनट पे आगे जाएंगे तो बढ़िया होटल मैफेयर का खुला है। मैंने जितने होटल आज तक घूमे हैं उसमें सबसे बेस्ट होटल सिलीगुड़ी में अभी खुला है। वो उनकी दिलीप राय की मार्केटिंग नहीं कर रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि वो मैफेयर का जो भी वो उन्होंने टी गार्डन, हजारों एकड़ टी गार्डन है, उसमें 36 एकड़ में एक मैफेयर बनाया है जो बेटर देन दार्जिलिंग, बेटर देन गैंगटॉक है, उनका वो भी होटल है लेकिन वो अच्छा है। तो वो खोला बंगाल में है, दीदी का राज है वहां, लेकिन फायदा बिहार उठाएगा उससे, खेला हम करेंगे। तो वो होटल है, बागडोगरा उतरिए, बागडोगरा से उतर के आप किशनगंज आ सकते हैं। और ये रास्ता जो है ये एक जो ये इम्फाल से म्यांमार जाएगा, ये रास्ता वही वो भी सार्क रोड है। और नीचे में जो आप देखेंगे काकर भिट्टा से पानी टंकी सिलीगुड़ी है और उससे नीचे आएंगे तो ये आप फुलबरी और ये बंगला बंगा बंगा बंगला बांधा है जगह का नाम, बांग्लादेश है। तो बांग्लादेश का भी मार्केट है, नेपाल का भी मार्केट है, पूरा नॉर्थ ईस्ट का कॉरिडोर है। ये जो आप चिकन नेक देख रहे हैं ये बंगाल का नहीं था, 57 में श्री बाबू ने दिया। पहले बांग्लादेश का पूरा बॉर्डर बिहार को लगता था, लेकिन कूच बिहार जाने के लिए बंगाल ने हमारे सीएम से मांगा कि आप थोड़ा रास्ता दीजिए। तो अगर आप किशनगंज जाएंगे जहां से मैं एमपी था, इधर रायगंज इधर किशनगंज, यानी दोनों तरफ, तो नॉर्थ बंगाल के जो लोग हैं पूरा नॉर्थ बंगाल का मार्केट मिलता है और वहां पर हमारी पार्टी बहुत जीती है। तो दीदी की कितना मोहब्बत होगा वो इलाके से पता है आपको। तो वो पूरा नॉर्थ बंगाल का जो इलाका है बड़े बड़ी तादाद में लोग उधर से इधर आ रहे हैं, तो वो एक पूरा इलाका मिलता है ये नॉर्थ बंगाल का भी। और इधर आएंगे तो झारखंड का ये पूरा बॉर्डर, ये दिखाइए, ये जो है ना देवघर से लेके ये पूरा झारखंड का बॉर्डर मिलता है। तो झारखंड का बॉर्डर, पूर्वांचल यूपी का बॉर्डर, नेपाल का इलाका, नेपाल के लोगों को इतराज नहीं होना चाहिए लेकिन नेपाल हमारे बॉर्डर पर है, पासपोर्ट भी नहीं लगता जाने आने में। मैं जब स्टूडेंट था तो कोई भी पेंसिल भी लेना आता नेपाल चला जाता था। पहले अपने देश में मानसिकता थी ना, अब तो अभी भी है थोड़ी, विदेश फॉरेन का चीज वो खराब, हम लोग टूथपेस्ट ब्रश ले आते थे वहां और अपने यहाँ अच्छा मिलता था, लेकिन हम लोगों की थोड़ी
वो थी कि साहब फॉरेन की चीज अच्छी होगी तो एकदम बॉर्डर पे, तो ये स्ट्रेटजिक लोकेशन बहुत सारी है। मैं तो आपसे ये कहने आया हूं कि हमारी टेक्सटाइल पॉलिसी को आप एक बार अपने यहां अध्ययन कराइए, आप आइए, आपको जब भी बिहार आना हो आपसे कोई एक रुपया रिश्वत लेने वाला नहीं, अगर रिश्वत दे रहे हैं तो 5,000 जोड़ के हम आपको वापस कर दें, यानी कहीं पर कोई आपसे अगर कहे तो डायरेक्ट मिनिस्टर को फोन कीजिए। तो माहौल अच्छा है, आप नेशनल क्राइम ब्यूरो के रिकॉर्ड पे जाइए ना, क्यों आप फिल्म देख के जाते हैं, उसमें देखिए कहीं भी क्राइम हो रहा है, बिहार की स्थिति आज क्या है। कोई अब कुछ आपको टीवी पे ज्यादा पत्रकार भी बिहारी होते हैं पता आपको, अब वो बिहार में कोई घटना होती है तो टीवी पे चल जाती है, कोई लैंड का झगड़ा है, कोई इश्क मोहब्बत का झगड़ा, किसी और वजह से मर्डर हो गया तो उसको लोग बता देते हैं कि ये जो है लॉ एंड ऑर्डर का इशू। नॉर्मल कोई ऐसे चोरी डकैती लूट खसोट ये नहीं है बिहार, बिहार में ये जो चीजें थी मैं आपको कहने आया हूं कि नजरिए को बदलिए, अभी आप जो देख रहे हैं उल्टा देख रहे हैं, जो मुझे आप दिखा रहे थे यहाँ उल्टा अभी ठीक किया, यहाँ आप दिखा रहा है, पहले ऐसा क्यों आ रहा था नहीं, जब मैं जब यहाँ ये कुशेश जी कर रहे थे तो मेरे स्क्रीन पर रेड्डी साहब पर वहां उल्टा लिखा हुआ आ रहा, और मैं जब बोलने आया तो सीधा हो गया, तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप आइए एक बार राय बनाइए। ये साउथ का मैंने गेटवे माना है, चार मीनार तो आपके यहाँ है लेकिन वो गेटवे किसी और चीज का बना हुआ है, लेकिन हम चार मीनार ही मानते हैं साउथ का, यानी गेट गेटवे ऑफ इंडिया, इंडिया गेट, चार मीनार, ये सब गेट है जो हिंदुस्तान की शान है। तो मैं मानता हूं कि जब साउथ में एज ए इंडस्ट्री मिनिस्टर मेरा पहला दौरा जो है वो तेलंगाना से शुरू हुआ है, और जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें मैं महाराष्ट्र गया था तो सिंथेटिक रेयन प्रमोशन काउंसिल के फंक्शन में गया था, मैं यूपी गया हूं दो बार इनवाइट करने लोगों को, लेकिन साउथ में मैंने चुना कि मुझे शुरुआत जो करना है, हमारे यहाँ कहते हैं बिस्मिल्लाह कहाँ से करना है, तो जो शुरू करना है वो हमने हैदराबाद से शुरू किया है, क्योंकि आंध्रा के लोग पहले भी बिहार हैं, रोड में इरिगेशन में इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत काम कर रहे हैं, आप फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में और टेक्सटाइल के क्षेत्र में अन्य भी क्षेत्र है, आप उसमें आए, मैं आपको दावत देने आया हूं, और जब आप वहां आएंगे तो हम पलके बिछाकर आपका स्वागत करेंगे। कहते जी आपने रेड कारपेट बिछाकर मेरा स्वागत किया है, तो हमने तो असेंबली में अनाउंस किया हुआ कि अगर 1,000 करोड़ जो इन्वेस्ट करेगा इन्वेस्टर उसको लेने इंडस्ट्री मिनिस्टर एयरपोर्ट जाएगा। अब हम क्योंकि आप हमारे राज्य में आएंगे तो जैसे आप घर आते हैं तो घर आते हैं तो सब काम तो घर के लोग करते हैं, खुद भी कुछ काम करने पड़ते होंगे, होता है, लेकिन अगर आप किसी के यहाँ मेहमान जाते हैं बन के तो आपको एयरपोर्ट से रिसीव करता है। आज ही मैं आया हूँ हैदराबाद तो एयरपोर्ट से रिसीव किया गया, खाने का इंतजाम, रहने का इंतजाम, तो मेहमान बनकर जाने में ज्यादा फायदा है, तो एक बार मेहमान नवाजी का मौका दीजिए। आपने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया, मैं बहुत मिस्टर के भास्कर रेड्डी साहब का बहुत शुक्रगुजार हूं, और ख्याति जी की ख्याति बहुत सुनी थी लेकिन सही में इन्होंने शॉर्ट नोटिस पर यानी आवर्स की नोटिस पे प्रोग्राम किया, अगर इतने कम वक्त में आपने इतना अच्छा फंक्शन किया, मैंने अपने तौर पे किसी को इन्फॉर्म नहीं किया, मतलब काफी मीडिया में मेरे दोस्त हैं हैदराबाद में मुझे पसंद करने वाले,
मैं जब आता हूं तो बीजेपी का हॉल भर जाता है, कभी उतने लोग बहुत कम लोगों के प्रेस में आते हैं। तो मैंने सोचा कि आज कोई काम ऐसा, आज पार्टी वाला काम नहीं करना है। 2004 में मैंने रेड्डी साहब को बताया कि 2004 मैं 99 से आ रहा हूं एज ए मिनिस्टर, वो कितने साल हो गए, 22 साल, बताता नहीं हूं, उम्र पता लग जाती है। एक जगह मैंने किसी को कहा कि मैं 22 साल पहले मिनिस्टर का ओथ लिया, तो कहने लगा आपकी कितनी उम्र है। मैंने कहा राहुल गांधी से कुछ महीने बड़ा हूं। अब क्या करता मैं, मतलब यंग इमेज तो उन्हीं की चल रही। आदमी जब शादी शुदा होता है तो घरेलू दबाव बहुत होता है, कई लोगों के बाल जल्दी उड़ते हैं, राजेश जी के। तो मेरे से किसी ने पूछा इनके बाल क्या है, मैंने कहा शादी शुदा है, घर में दबाव में। तो मैं इसलिए 22 साल पहले आया था एज ए मिनिस्टर, और आपने कवर किया था, और फिर एज ए मिनिस्टर में 17 साल बाद हैदराबाद लैंड किया। कैबिनेट मिनिस्टर 2004 में एज ए मिनिस्टर आया था, फिर 10 साल अपोजिशन में बैठा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के तौर पर, और फिर 7 साल पार्टी का काम किया। फिर पार्टी ने जो हुक्म दिया कि आपको इंडस्ट्री मिनिस्टर बनना है, तो मैं उस काम का वो जो जिम्मा मिला है उस पर मैं खड़ा तब उतरूंगा जब FTCCI हमारे साथ मजबूती से खड़ी रहेगी, तब हम कामयाब होंगे। और नेशनल ड्यूटी भी तो है, अगर हैदराबाद ही डेवलप कर जाए और सबर्ब में डेवलपमेंट ना हो तो उसका असर आप पे होगा कि नहीं, क्योंकि पूरा तेलंगाना डेवलप हो तभी तेलंगाना को डेवलप माना जाए। लेकिन परसेप्शन बदला था, जब नायडू साहब आए थे तो बीच में वो जो रोड के बीच में घास लगा हुआ है, पेड़ लगा हुआ है, ऐसे तो हम लोग थोड़ा इधर उधर गाड़ी लेते थे तो वहां नहीं मिलता था, मतलब कहीं, लेकिन कोई उतरता था तो उसको एक परसेप्शन लगता था। जैसे गुजरात के बारे में बना, तो हम बिहार के बारे में भी आज आपका परसेप्शन बदलने के लिए आए हैं और ये कहने आए हैं एक बार तो आइए बिहार में। बहुत बहुत धन्यवाद शाहनवाज हुसैन जी। मेंबर्स दे वुड लाइक टू लिसन यू द वे इन विच यू टॉक, एंड यू आर वन ऑफ द मोस्ट फेमस एट नेशनल लेवल, पीपल लाइक टू लिसन यू फ्रीक्वेंटली, सो कंग्रेचुलेशंस एंड कॉम्प्लीमेंट फॉर दैट। सर, जो परसेप्शन के बारे में आप कह रहे थे, बिहार इज इन हैदराबाद और मोस्ट ऑफ द स्टेट्स दे आर वेरी कमिटेड। इनफैक्ट हमारे जो चीफ सेक्रेटरी साहब जो है वो बिहार के है, सोमेश कुमार जी, और अंजनी कुमार जो है ही इज फ्रॉम आल्सो बिहार, ही इज अ कमिश्नर ऑफ पुलिस। या सो वी विल टेक फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स। नमस्कार सर, बहुत अच्छा लगा आपको सुन के, और हैदराबादी तो काम करते नहीं है, दावत ही मनाते हैं, तो बिहार में भी दावत मनाने जरूर आएंगे। सर एक क्वेश्चन ये था कि जो रिइंबर्समेंट है, जैसे हमारे स्टेट में काफी डिले हो रहा है, तो उस संदर्भ में कुछ हमें आप बताएं। आने से पहले ही आप कहेगी सिर्फ आपके कहने पे हम अगर देना शुरू करें तो एडवांस नहीं दे सकते, आप आएंगे तो टाइम पे मिलेगा। सर का जवाब मैं देता हूँ, 2005 में, एक मिनट सर, 2005 में आया था, और उसके बाद में अभी मेरा बेटा जब चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गया तो बोला कि मैं नौकरी करूंगा तो फॉरेन में करूंगा, और बिजनेस करूंगा तो मैं फैक्ट्री लगाऊंगा। तो मैंने उसको एक ही शर्त रखी कि तुम फैक्ट्री लगाना है तुम लगाओ, लेकिन तुमको बिहार से लगाना है।
तो मेरा बेटा 3 वर्ष पहले जाके फैक्ट्री वहां लगाया और इन्होंने कहा रिएम्बर्स हो रहा है, हमको रिएम्बर्स भी मिल रहा है, सब आ रहा है हमको। आजकल नेट का जमाना है, सब चेक कर लेंगे, इसलिए जो मैंने बोला वही ठीक था। आजकल सब कुछ गूगल पे मौजूद है। सर आपने ये जो बोला मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में, सो जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी इन फार्मास्यूटिकल, तो मैं स्टार्टअप फील्ड से जुड़ा हुआ हूँ, तो हमारा एक स्टार्टअप है जो सीआरओ एस्टैब्लिश करना चाहता है, अगर उस टाइप का सेक्टर अगर बिहार में एस्टैब्लिशमेंट होता, क्योंकि वेटनरी का जो बिजनेस है इन बिहार, वेटनरी मेडिसिन हो सकता है, वेटनरी वैक्सीन हो सकता है, तो उसमें अगर कोई ऐसा सीआरओ क्लिनिकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन या सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री लगता है, तो उसके लिए कोई अलग से पॉलिसी है? ला रहे हैं हम पॉलिसी, अभी जो ये पहले 2 पॉलिसी हम लेकर आए थे, पहले हमने इथेनॉल पॉलिसी लाई, उसमें इतनी कामयाब हुई कि 30,000 करोड़ का प्रपोजल आ गया और हमने उसको 30 जून के बाद बंद भी किया कोरोना टाइम में। और उसके बाद एक ऑक्सीजन पॉलिसी लाए, पहला स्टेट था बिहार कोरोना टाइम में, हम वो लेके आए। अभी हम फार्मास्यूटिकल के लिए ला रहे हैं, ESDS के लिए ला रहे हैं, हम इसमें टेक्सटाइल पॉलिसी ला रहे हैं, कई चीज़ें हम लेकर आ रहे हैं और पूरे नए सोच से। पहले तो कोई ऐसी एजेंसी भी नहीं हमारे यहाँ काम कर रही थी, ENY गई और भी कई कंपनी आ रही है जिसको हमने इज डूइंग में भी कई लोगों को लगाया। तो जो कमियां तो होती हैं, अब मैं ये कह दूं कि 100% ही सब चीज़ परफेक्ट है, परफेक्शन होता है लेकिन इम्प्रूवमेंट की बहुत गुंजाइश रहती है, तो वो हम कोशिश कर रहे हैं, आपका इशू भी एड्रेस होगा। आप जो सवाल है तो यही कर लीजिए, तो बाद में मीडिया से देखें। Thank you, sir. Meeting you after a very long time. I just wanted to ask you one thing. पिछली सरकार ने incentives promise किए थे food processing industry को। कई लोगों ने अपने मतलब properties को बेचकर वहाँ पर industry लगाया, काफी investments किए, पर वो incentives उन्हें नहीं मिले। तो जी हाँ, बिहार के। और वहाँ पे sugarcane सबसे ज़्यादा पैदावार है, लेकिन फिर भी शुगर मिल्स कम है। क्या वजह है कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, शुगर मिल्स वहां पर डेवलप नहीं होते हैं? व्हाट इज द रीजन? ये तो कोई ऐसा केस हो जिसमें नहीं मिला हो उनको इंसेंटिव, तो हमें आप रेफर कर सकते हैं। और जिन लोग मुझसे मिले हैं, कोसी ने आकर पिछले 5 महीने में मुझे आके 1-8 लोगों ने कुछ कहा, उनका इशू अलग था, उसके बाद कोई ऐसा इशू नहीं आया। जहाँ तक शुगर इंडस्ट्री का है, आप जानते होंगे कि इसमें बिहारियों ने चीनी मिल लगाने के लिए गयाना, सुरीनाम, मॉरिशस तक गए और वहाँ पर जाकर रूलर भी बन गए। तो शुगर केन में इधर जो कोऑपरेटिव का माहौल बना महाराष्ट्र में, यूपी में, तो बिहार में वो माहौल नहीं था। उससे कई कंपनी बंद हुई, लेकिन बिरला जी की, और कई कंपनी चल रही है। जो शुगर मिल की जमीन बंद हो गई, वही जमीन इंडस्ट्री को ट्रांसफर हो गई। तो हम जो एक मेगा फूड पार्क जो लास्ट वाला है, वो स्कीम बंद हो गई, वो लास्ट मेगा फूड पार्क बिहार को ही मिला। मैं जब आसाम में था तो नरेंद्र सिंह तोमर जी से जिद करके कंपेन में जब था तो वो हमने ले लिया। तो उसमें एक बेहतरीन मेगा फूड पार्क बना रहे। मैंने डी साहब को कहा जो फूड प्रोसेसिंग में आओ, वो आ जाएंगे। एवरेज वहाँ 40 लाख रुपए पर एकड़ जो है, हम वहाँ लैंड दे रहे हैं, एक बार पेमेंट पे 25% उसको छूट भी देते हैं। तो और उसकी लोकेशन बहुत अच्छी, मुजफ्फरपुर की, दरभंगा से 1 घंटा 45 मिनट दरभंगा एयरपोर्ट से और पटना एयरपोर्ट से 1.25 घंटा। तो वो फूड पार्क और फूड लेन पे है, गोरखपुर टू गुवाहाटी वाले रास्ते पे। तो फूड प्रोसेसिंग में बहुत संभावनाएं और टेक्सटाइल में बहुत संभावनाएं। हमारा माइनस पॉइंट ये रहा कि जब
बिहार का बंटवारा हुआ तो सारा खनिज झारखंड में चला गया और तब फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी थी, उससे हुआ कि कोयला धनबाद का अब प्लांट लगा जाके भटिंडा, तो जहां का कोयला था वहां को कुछ फायदा ही नहीं हुआ। लेकिन अभी भी वही है, आपके स्टेट में भी और आंध्रा में भी गुजरात में भी सब जगह जो मक्का आ रहा है मेज रैक का रैक बिहार से आ रहा है, तो हमने उसमें इथेनॉल उससे बने इसकी पॉलिसी बनाई तो अब यूटिलाइजेशन वही हो जाएगा। मैं जो कह रहा था कि अगर हैदराबाद डेवलप हो और बगल का डिस्ट्रिक्ट डेवलप ना हो तो पूरा तेलंगाना डेवलप नहीं मानेंगे, उसी तरह अगर ये देश डेवलप होना है तो नेशनल ड्यूटी भी है कि कोई भी राज्य पीछे ना हो, ताकि हर जगह के राज्य में काम करने वालों को रोजगार उसके राज्य में मिले। इसलिए भी ऐसे तो बिजनेस इंटरेस्ट के लिए किया जाता है, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट भी देखेंगे तो बिहार में जो लोग इंडस्ट्री लगाएंगे उसका एक बहुत बड़ा फायदा उनको तो होगा लेकिन नेशन को भी हो। एनी अदर क्वेश्चंस? सर मेरा नाम तौसीफ है और मैं मुजफ्फरपुर से हूँ। सर मैं यहाँ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में स्टार्टअप शुरू किया हूँ यहाँ, तो मैं उसका उधर बिहार में भी ब्रांच डालना चाह रहा हूँ। इस चीज़ में ऑटोमोबाइल ई कॉमर्स, तो वहाँ सर उस तरह का कुछ फैसिलिटी मिल जाए तो अच्छा रहेगा। हमने और लोगों के लिए कहा है कि एक बार तो आइए बिहार में, हम आपको कह रहे हैं बार बार आइए बिहार में सर, क्योंकि आप यहाँ का वेलकम भी है सर उधर भी। और सर ये हमारा बिहार जो था वो तो इंडस्ट्रियल हब था आजादी के बाद, फिर ये जो आप अभी पॉलिसी की बात करें उसकी वजह से जो वहां के जो कोल थे दूसरे जगह गए, पूरे हिंदुस्तान में गए और उसकी वजह से हमारा स्टेट पीछे हो गया। क्या सर क्या फिर वही जो हमारा इतिहास था वो फिर से दोहरा सकता है क्या? देखिए बिहारी तो बड़े सोच के होते हैं, बिहारियों को पूरे देश ने अपना लिया और अगर हमारे यहाँ से कुछ खनिज गया तो शिकायत नहीं है हमारी, लेकिन जो श्री बाबू के वक्त का बिहार था वैसा ही बिहार बनाने की कोशिश हम लोग कर रहे हैं, फिर लौट के चमक आएगी वापस, ऐसी कोशिश कर रहे हैं। या यस बहुत बहुत शुक्रिया आप आए इधर, वी आर वेरी हैप्पी and we are very much thankful to you for this excellent approval for the international airport and it's one of the excellent one, and on behalf of FTCCI as one of the member we are very glad to see you here, and I thank Bhaskar Reddy for having this quantum of actual good interaction between the states. What we believe from our KTR sir used to always say that we should not go for competition, we should go for collaboration and we should win good volume of business. Thank you sir, thanks a lot. सहनावजी, इंपोर्टर और एक्सपोर्टर्स के लिए कोई इंटरनेशनल एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स या आईसीडी नई परियोजना आ रही है आपके राज्य में? हम लोग क्योंकि हमारे यहाँ समुंदर नहीं है लेकिन हमारे यहाँ गंगा है और वो बनारस से, संजीव जी, बनारस से कलकत्ता तक वो गंगा नदी पे वो नदी के जरिए ट्रांसपोर्टेशन का काम शुरू हुआ है इनलैंड वाटरवे, और उसमें तीन जगह भारत सरकार ही वो ड्राई पोर्ट बना रही है, तो हम वो भी बना रहे हैं। और इसमें हमारी पॉलिसी में हम ट्रेट में जो हल्दिया तक जब आप ले जाएंगे अपना सामान तो उसको सब्सिडाइज करने का इरादा है, मतलब समुंदर नहीं है लेकिन सब्सिडी देके समुंदर को खींच लाएंगे बिहार। सर
So thank you very much. We'll request Mr. Bhaskar Reddy to present a moment and shawl to our chief guest. Sir, we brought out centenary book also. It's 100 year, 105 year old organization, and the activity report of last year. It was under the leadership of Mr. Ramakant Tinani. Avinash. Sir, the representatives of Kirana Merchants Association also would like to felicitate you, Mr. Avinash and Mr. Kiran, Mr. Vinay. Yeah. Thank you. I now request Mr. Anil Agarwal, Senior Vice President FTCCA, to propose vote of thanks. गुड इवनिंग. ये हमारा सौभाग्य है कि मंत्री महोदय अपने मेंबर्स को एड्रेस कर रहे हैं आज, और बिहार का जो परसेप्शन और जो नजरिया था बिल्कुल चेंज हो गया है. अभी बिल्कुल 100% मैं खुद ही डर रहा था कि बिहार कैसा रहेगा, क्या रहेगा. अब मेरी खुद की इच्छा होती है कि वहां पर कुछ इंडस्ट्री के बारे में सोचे. एंड हमारे पास बहुत से लेबर बिहार के भी काम करते हैं, तो बिहार के डेवलपमेंट में ऐसा लगता है कि लेबर की भी कमी हो जाएगी. अभी वहां पर इतने इंडस्ट्री आ रहे हैं कि यहां पर भी हमको कमी महसूस होने अभी से लग रही है. थैंक यू मिनिस्टर साहब. जीएमआर एयरपोर्ट आपके पसीना से मतलब वो भूलिए नहीं कि मैंने आपकी अभी काम. बिल्कुल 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 बिल्कुल. और एज इंडस्ट्री मिनिस्टर अटल जी को भी याद रखिए. वो बहुत मुश्किल काम था जो अटल जी ने करवाया हम लोगों से. बिल्कुल. और एज इंडस्ट्री मिनिस्टर आप तेलंगाना हैदराबाद से आपका क्या बिस्मिल्ला कर रहे हो, ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है. बहुत ही सौभाग्य की बात है. बिहार As you said, it is a mineral rich state also. बहुत अच्छा है minerals के लिए, और हमारा perception बिल्कुल change है. अभी हम definitely आपके state आएंगे, definitely आएंगे, और आपका जो presentation है textile policy and all this, we will circulate among our members. हम circulate करेंगे इसको सभी members को, और हम चाहते हैं कि आप लोग भी इसका फायदा उठाएं, और बिहार state के बारे में जितना अपन डर रहे थे वो आपके मन से डर निकाल दीजिए, और आगे जो भी इंडस्ट्री लगाना चाह रहे हैं तो बिहार इज वन ऑफ द बेस्ट डेस्टिनेशन एज ए इंडस्ट्री. हम सभी उद्योगपति लोग आपस में कंपटीशन करते हैं. अभी आजकल ये बहुत अच्छा ट्रेंड चल रहा है कि स्टेट भी आपस में कंपटीशन कर रहे हैं
इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, तो बहुत अच्छी बात है, ये कंट्री के लिए अच्छी बात है, आपने वेल सेड सर, इट इज वेरी गुड फॉर द कंट्री दैट ऑल स्टेट्स आर कंपीटिंग विद ईच अदर एंड हर स्टेट में हर उद्योगपति को इसका फायदा मिलेगा, ये स्टेट ये दे रहा है तो वो अपना स्टेट भी क्यों पीछे रहे, उसका फायदा जरूर मिलेगा, हम बहुत खुश हैं यार। थैंक यू सर फॉर योर वैल्यूएबल टाइम। राजेश जी ने मेरे को दो दिन पहले फोन किया कि मीटिंग अरेंज करना है, तो ये हमारे स्टाफ सेक्रेटरी स्टाफ भी बहुत ही एकदम चुस्त होकर लोगों ने भी ये मीटिंग अच्छी मीटिंग अटेंड कर दी है आज, हम उनके भी आभारी है। नो डाउट हमारे स्टाफ दे आर वेरी दे हैव रिजन टू द ओकेशन। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का भी, आपने भी अपना अमूल्य समय निकालकर यहाँ पर मिनिस्टर साहब को सुनने के आए हैं और अपना परसेप्शन प्लीज चेंज करिए। थैंक यू, थैंक यू। विल हैव अ ग्रुप फोटो, आई रिक्वेस्ट मैनेजिंग कमिटी मेंबर्स एंड मिस्टर रमाकांत इनानी टू प्लीज कम ऑन टू द डायस। Thanks for सुजाता मैडम थैंक यू। आई रिक्वेस्ट ऑल टू जॉइन फॉर टी।